आज जो है फ्राइडे की नाइट है और इस वक्त जो है कनाडा के शहर मिसिसागा में ये विंटर का स्टॉर्म आया हुआ है और काफ़ी फोरकास्ट है आज की और कल की भी। लेट्स सी हाउ थिंग्स गोइंग ऑन। तो ये काफ़ी बड़ा storm आ रही है और सर्दी भी बहुत हो रही है इस वक्त। तो मुझे भी किसी काम से निकलना है। गाड़ी भी ये गाड़ी की कंडीशन है, सब इसको साफ ऑफ करना पड़ेगा। काफ़ी स्नो हो चुकी है इस वक्त। इस वक्त जो है ये तूफान काफ़ी अपनी एक्सट्रीम पे आया हुआ है और ये इस वक्त शाम के तकरीबन 7:30 बज रहे हैं इस वक्त। और हम लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि इतनी काफ़ी हैवी स्नो हो रही है इस वक्त। और ड्राइविंग जो काफ़ी डेंजरस होती है इसके अंदर, बहुत देखभाल के मतलब गाड़ी चलानी पड़ती है। सुबह जो है और या इवन रात में भी काफ़ी हम लोगों को स्नो हटानी पड़ेगी। आई डोंट नो कि कितनी हैवी स्नो है, लेकिन लगता ही है कि काफ़ी हैवी स्नो होगी इस वक्त। पूरी रात की है तो सुबह में जो है मुझे एक अलग आई बिलीव अपडेट करनी पड़ेगी। रात की जो है ये इस वक्त रात की है ये। और बस ये शुक्र ही होगा हम लोग जल्दी बस वापस आ गए, वरना काफ़ी ट्रबल होता क्योंकि ये जब स्नो होती है जैसे कि आप देख रहे हैं काफ़ी हैवी स्नो इस वक्त हो रही है। तो जो स्नो रिमूवल की जो ट्रक्स होती हैं वो बाद में आती हैं और ज़्यादातर उनकी जो वर्किंग होती है वो ज़्यादातर मेन रोड्स पे उनकी होती है, बड़े रोड्स जो होते हैं। और अंदर जिसका आप समझ जैसे गलियां समझ लें आप, तो वो वहाँ पे थोड़ा देर से आती हैं। और बस ये कि गाड़ी आप ध्यान से चलाएं तो इंशाल्लाह कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं होता है। इस वक्त आप देख सकते हैं कि काफ़ी तेज़ी से स्टॉर्म जो है हमारे यहाँ इसने हिट किया है। और बस ये अच्छा ये हो गया कि इस वक्त जो है ये हमारा जो है ये वीकेंड आ गया है, सैटरडे सॉरी फ्राइडे की नाइट है। अब ये सामने जो है ना ये स्नो रिमूवल का ये ट्रक आ रहा है। मैं कोशिश करता हूँ कि मैं इसका व्यू लूँ। और ये सब जो है ना ये सब स्नो वगैरह ये हटाते हैं ये। और इसको मैं दिखाता हूँ अभी आपको। ये ट्रक जा रहा है वैसे काफ़ी हैवी स्नो हो रही है और मुझे लगता है कि मैंने शायद निकल के गलती की है। आई डोंट नो जिन साहब ने आना है कि वो भी आएंगे कि नहीं। तो मैं ये बता रहा था कि इस वक्त जो है काफ़ी कनाडा में इस वक्त काफ़ी सर्दी है। और हम लोग आप ये समझ लें मिसिसागा टोरंटो के एरिया में रहते हैं, लेकिन ये कैलगरी जो अल्बर्टा एडमिंटन प्रोविंस के अंदर है वहाँ पे इस वक्त एक्सट्रीम कोल्ड वेदर हुआ हुआ है, अबाउट -45 डिग्री सेंटीग्रेड। तो वो बहुत ज़्यादा इस वक्त एक्सट्रीम कोल्ड में आया हुआ है। तो टोरंटो तो फिर भी अल्लाह का शुक्र है कि बेहतर है, इस वक्त यहाँ पर टेम्परेचर -5 के आसपास इस तरह से कुछ होगा। बहरहाल वहाँ इस वक्त जो है काफ़ी मैं जिस काम से आया था वो अल्लाह का शुक्र हो गया, जिन साहब ने आना था उनसे मुलाकात हो गई। लेकिन स्नो बहुत हैवी है और आई डोंट नो सुबह का जो टाइम होगा वो काफ़ी जो है ना वो जिसको बोलते हैं कि चैलेंजिंग होगा सुबह में, क्योंकि बहुत ज़्यादा हैवी स्नो हो रही है इस वक्त। और बेहतर यही कि अगर कोई भी अगर इस वक्त घर में है तो घर में ही रहे, घर से बाहर सिर्फ ज़रूरी काम के लिए निकले, क्योंकि बहुत ज़्यादा ख़राब इस वक्त वेदर हो रहा है। और इसी वेदर के अंदर जो है फिर वो बहुत सारे फिर ये कि एक्सीडेंट्स होते हैं और उसमें फिर काफ़ी प्रॉब्लम्स होती हैं। मल्टी व्हीकल एक्सीडेंट होता है, जिस हिसाब से गाड़ियाँ चल रही होती हैं तो वो फिर उसमें स्नो होती है तो फिर वो गाड़ियाँ स्लिप्स होती हैं, तो मल्टी एक के पीछे एक गाड़ियाँ आ रही होती हैं। तो जैसा कि आप अक्सर वीडियोस में आपने देखा होगा यूट्यूब पे कि बहुत ज़्यादा जो है ना वो प्रॉब्लम होता है, क्योंकि फिर एक गाड़ी हिट होती है तो पीछे वाले अपना कंट्रोल खो देती है, उससे पीछे वाली, तो वो फिर वो एक कार्स का पाइलअप उसके अंदर हो जाता है और वो
बहुत ज़्यादा जो है वो डेंजरस होता है वो। तो बहुत ज़्यादा जो है ना गाड़ी आ, ध्यान से चलानी चाहिए। ट्रैफिक लाइट आ रही है, ट्रैफिक सिग्नल आ रहा था, पहले से ही गाड़ी को स्लो कर लें। और जितना मैक्सिमम गैप आप दूसरी गाड़ी के साथ रख सकते हैं उसको रखें। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू ड्राइव सेफ, ड्राइविंग सेफ्टी के लिए। इस वक्त आप देख सकते हैं कि ट्रैफिक बहुत ही जो है वो स्लो चल रहा है यहाँ पे, क्योंकि हर आदमी को जो है वो सेफली घर पहुंचना है। तो वो जितना ज़्यादा से ज़्यादा स्लो गाड़ी रखें। और इसके अंदर आपके पास गैप भी होना चाहिए दूसरी गाड़ी से। अगर गैप नहीं होगा तो फिर वो अगर सडनली अचानक अगर आप ब्रेक लगाएंगे तो फिर वो गाड़ी स्लिप हो जाएगी, स्किड हो जाएगी, एंड देन देयर विल बी एन एक्सीडेंट। सो वी डोंट नीड दैट। सो ये स्नो काफ़ी हैवी होती चली जा रही है इस वक्त। और ये है कि ड्राइविंग कंडीशंस काफ़ी ख़राब है इस वक्त। और होपफुली क्या जो भी ड्राइवर्स हैं वो मतलब सेंसेबल तरीके से गाड़ी चलाएं, क्योंकि ड्राइविंग कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है। अगर आपने रश ड्राइविंग की इसके अंदर कि मुझे जल्दी पहुंचना है, आई एम सो एक्सपर्ट टू ड्राइव, लेकिन तो उसके अंदर जो है ना फिर वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होंगी। बहरहाल एक चीज़ ये है कि सुबह का जो व्यू होगा वो बहुत अच्छा होगा, खूबसूरत होगा, क्योंकि ये जब सुबह जब होगी तो स्नो हर तरफ होगी और ट्रीज के ऊपर और इधर उधर। तो मेरी कोशिश होगी कि मैं इस पे भी इस व्यू को कैप्चर करूं सुबह के अंदर। तो बहरहाल मैं अपनी वीडियोस बहुत मेहनत से बना रहा हूँ। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि किस तरह से इसको मज़ीद इम्प्रूव किया जा सकता है। और मेरी कोशिश ये है कि मैं क्वालिटी वीडियोस प्रोड्यूस करूं। और कोशिश ये भी है कि छोटी से छोटी वीडियो हो ताकि ज़्यादा टाइम इसके अंदर ना लगे। लेकिन बार सम टाइम डिपेंडिंग अपॉन सिचुएशन जो है वो वीडियो बढ़ जाता है, तो उसके अंदर आई ट्राई माई बेस्ट टू उसको मैं शॉर्ट कर सकूं। सो फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक दूसरी वीडियो के अंदर। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और हम लोग भी इंशाल्लाह खैरियत से रहेंगे यहाँ पे। तो बस ये आज का स्टॉर्म, अल्लाह करे कि सब खैरियत से गुजर जाए, सारा लोग सब महफूज रहें। क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि इसके अंदर जो लोग घर से बाहर होते हैं, ख़ासतौर पर जो ड्राइवर्स होते हैं, उनकी लाइफ सेफ्टी का बड़ा ख़तरा होता है। क्योंकि स्नो के अंदर जो है वो काफ़ी प्रॉब्लम्स होता है। जो जैसा कि मेरा ताल्लुक ट्रांसपोर्टेशन के बिजनेस से, ट्रकिंग के अंदर से, अब इसके अंदर जो लोग घर से बाहर निकलते हैं डिलीवरीज के लिए या शिपमेंट पिक एंड ड्रॉप ऑफ करने के लिए, उनके लिए काफ़ी खतरात होते हैं। लॉन्ग डिस्टेंस में बहुत मसले होते हैं। सो उम्मीद है कि सब खैरियत से रहेंगे। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग एंड मिलते हैं इंशाल्लाह एक अगली न्यू वीडियो के साथ। टेक केयर, बाय, अल्लाह हाफिज़।